manager Pika face. Happy birthday. Every Ritu is Vasant. Another brilliant day. Another brilliant day starts with you beautiful people. People, you know what? I was feeling a bit low right now. Even I. We were feeling a bit low right now. And you know what we do when we feel low, right? Yes. You don't? Consumer We even have deep life in the space. You should not do this. You should do this. And by the way, if you don't know what we are doing right now, you need to subscribe to UIC Vlogs. I'm looking like Superman. Yeah, with the Sandy. There are times when you feel low in life, right? You need to re-energize yourself by doing whatever you can. By the way, try out the Panchajeev dance. And right now I need to do some unboxings. और सबसे पहले यार ये पर्दा बदलते हैं. Yes. पर्दा मतलब वो चादर लगाई है वो उधर पर्दा लगाते हैं. And वैसे वो क्या चुटकी बजा के चेंज नहीं हुआ. दिखाता हूँ हम लोग ने कैसे चेंज किया. Look at this धूल का खरगोश दिखा था याद है? पुराने वीडियो देखो यार. I have this rod by the way. इसको होल नहीं करना पड़ता. ये डायरेक्टली ओपन होता है और लॉक हो जाएगा दो ग्रेनाइट फ्रेम्स के बीच में. एक ही फ्रेम है, दो ग्रेनाइट है. वो समझ गए ना? पता नहीं. I like this color. A beautiful yellow. It's a nice golden yellow. By the way, ये बघितलं का? Oh my god! Wow. Now even this curtain is by American Elm. इन curtains का वीडियो पहले मैंने मेन चैनल पे बनाया how to buy curtains online. वैसे अभी और भी चीजें अनबॉक्सिंग के लिए. तो let's start the savage unboxing. I have these two packages. These packages. Let's begin. Maximum stickers. It's a book. You need to read, right? Consumer Rights and Protection in India. पढ़ोगे, लिखोगे, बनोगे नवाब. खेलोगे, कूदोगे, बनोगे कोहली. Some more stickers. हो. ये दिखाऊंगा बाद में. Some multivitamin tablets. They smell really weird by the way. अभी पाउस का सीजन आएगा उसमें भी लेके जा सकता. Deepika is like that was lame. पिछले व्लॉग में तेरे पे कमेंट था. Why does his wife remove those weird noises? नहीं पर उस कमेंट पे जो कमेंट था ना उससे अव्वल फाटाफाटी था. क्या था? Because she is a पंचुजीव. Yes, she is. She is crazy. She is a पंचुजीव and that is why I love her. She cannot be tamed. She is not like everyone else. She does not wear a uniform. और हाथ पीछे रख के ऐसे लाइन में नहीं चलती है वो. She is a पंचुजीव. She does this. This and I love that. दो पागल लोगों की शादी होती है तो ऐसा होता है. हाँ. बहुत सारे स्टिकर्स आने वाले टाइम में धीरे धीरे दिखाऊंगा पर ये एक दिखाने की इच्छा हो रही है. Oh wow. Another free bird in the space. Bhagat Singh. I'm from the United States. Oh, beautiful place. Oh, thank you. कभी गई नहीं है फिर भी beautiful place. Yeah. Deepika right now is having her English classes on Cambly. Cambly नहीं पता? ऐप रिव्यू किया था मेन चैनल पे. बहुत दिन बाद मेन चैनल पे वीडियो डाला है देखो यार. और क्वालिटी कैसा है वो भी बताओ. थोड़ा ग्रीन स्क्रीन के साथ एक्सपेरिमेंट किया है. And yeah, I even have a coupon code for you guys. UIC family. You will get 15 minutes free on it. तो अंग्रेजों से बात करो 15 मिनट. सबसे बेस्ट है ना अंग्रेज जब दीपिका का नाम लेते ना. Deepika. It's so funny man. It's a really useful app. So I'm super excited. Stay Usually foolish. I say, you know, okay. हाँ? चड्डी डाला? What's wrong with you? Where is your part? Yeah, in the United States, people love cupcakes. Yeah, I've heard of. हम लोग सभी ट्राई करते हैं कि दिन में एटलीस्ट 15 मिनट हम लोग ये कैमले का सेशन करें क्योंकि लेट्स एक्सेप्ट इट हमारी सबकी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं है. सो है. I'll try my own design and then we can finalize it. I don't know, I've never ordered a cake. मैडम इंटरनेशनल ऑर्डर ले रही है केक का. Yeah, I have baked for 100 to 150 people also. कितना किलो कितने का सब डिस्कशन चालू. यूएस से ऑर्डर ले रही है. PhonePe और eMap और Paytm. मैडम भीम ऐप से पेमेंट करने को बोल रही है. और अभी मुझे लगता है वो जो लेडी है जिससे वो बात कर रही है उसे बताना बनता है कि वो ब्लॉग में आने वाली है. तो चलो बताते हैं. Your Indian consumer. Oh, cool. So what is his YouTube channel about? Hi. Oh, he's there. Hello. So I have a blog channel UIC Blog. So you can find yourself on my blog channel this Tuesday. Oh, that's so cool. So how was the experience with Lala? It was good. Her name was Lala, right? Yes, Lala. How
आओ बच्चों तुम्हें सिखाऊं हाउ नॉट टू अप्लाई दिस whatever it was, stick of vinyl, whatever you call it. ये देखो मस्त बबल बबल, इधर ऐसे आड़ा टेढ़ा बीच में फट गया है. दिस इज हाउ यू शुड नॉट डू इट. अभी मैंने और बहुत सारे मंगाए हैं तो शायद धीरे धीरे सीख जाऊं, पर दूर से देखो तो अच्छा दिख रहा है. ये बाजू से तो देखो एकदम Applying that film on the table is by far one of the most difficult things that you can do. Next time hair dryer use करूंगा, शायद उससे काम बने. और थोड़े वीडियो भी देख लेता हूँ YouTube पे. Guys, रात के 2 बज रहे हैं and mom woke us up. There is something happening in the house. Apparently there was a lizard in the sink. What's wrong with you? वो इतना सा जीव है, छोटा सा. Sorry guys for being nangu in front of the camera. I did not find a t-shirt to wear. She will jump and attack you. और दीपिका बिल्कुल डरती नहीं है पाल-वाल से. That is why I married her. Yeah, that thing. Or should I say this thing? You're going to do it. काय झालं पण? मी इतक्या लांब बसलोय, मी काय करणार आहे? तुझ्या हातात काहीतरी आहे. माझ्या हातात काहीच नाही. कुछ रिएक्शन नहीं था. One last time guys. प्रसाद भारी नाही तुला तर. ये काय का तग है? ईयरबड से डरती है मम्मी. ये तो के लेकिन. It's 2:30. खेल खत्म, पैसा हजम. Now I can sleep. Alright, so today we are going out for some विरंगुड़ा. I mean just casual, ऐसी थोड़ा काम कर करके थक गए थे. टाइम पास थोड़ा हफ्ते में एक दिन होना चाहिए ना. और आज मैं रिवील करूंगा मैनेजर पी का फेस. आज मैनेजर पी ने पहने हैं व्हाइट स्नीकर्स. डीप लाइफ. सो डीप लाइफ इज मैनेजर पी. नहीं, सफेदी की चमकार. नाइस शर्ट बाय द वे. चलो लेट्स गो. सो गाइस फाइनली मैं रिवील कर रहा हूँ, हर्षित इज मैनेजर पी. इट्स अ लाई. नहीं, मैं झूठ बोल रहा हूँ. कीप गेसिंग. टुडे वी आर गोइंग टू दिस प्लेस कॉल्ड एज डाइव. इट्स एट बीकेसी. गाइस आई डोंट नो इफ यू हैव नोटिस्ड, आजकल अपने जो डीप लाइफ है, मिस्टर डीप लाइफ, वो बहुत फैशन रिलेटेड वीडियोस बना रहा है. मतलब बाल वाल कलर करने के बाद एकदम, क्या ऋतु चेंज हो गया? कौन सा अभी? शिशिर ऋतु. घंटा शिशिर. वर्षा ऋतु आ रहा है अभी. आने वाला है. कुछ भी बोलते हैं. वर्षा के पहले तो होता है ना शिशिर ऋतु. हाँ क्या? रोज एवरी ऋतु इज बसंत ऋतु. किधर न किधर तो बसंत होता ही रहता है. Some people would get it. लाइक करो वीडियो. गाइस मैनेजर पी के जो शूज है, पूमा के व्हाइट स्नीकर्स, ये मेरे विश लिस्ट में थे. फिर मैनेजर पी ने देखा मेरा विश लिस्ट और फिर क्या, शाम को ऑर्डर, दूसरे दिन घर पे. So yeah, if any brand wants to contact, my number is 11, his number is 9. Mail us. Manager P will contact you. So that's the place. वहाँ पे जाएंगे. बर्न में नहीं, डाइव में. दिस इज द वीजा वाला ऑफिस. और यहाँ पे मैं आया था, इस कॉम्प्लेक्स में ऑफिस स्पेस देखा था पर बहुत महंगा था. और उसी के बगल में है डाइव. सो लेट्स डाइव इन. So we had an awesome time at dive. हम लोग ने सिर्फ स्टार्टर्स लिए थे. वैसे मुझे नॉनवेज में बेसिल वाला फिश बहुत अच्छा लगा. मशरूम वाला अच्छा The stuffed mushroom was amazing. मलाई stuffed mushroom with cheese. It was फटाफटी definitely. Drinks का reasonable rate है, तो अगर दोस्तों के साथ आओ तो you can have a nice time. What say deep life, was it फटाफटी? Yes, it was fun. Yes. Manager P, was it फटाफटी? हल्का चुटकी बजा दिया. I was thinking of gifting this to deep life. मतलब you can buy this. I don't even need to gift you now. You have international sponsors on board, bro. वैसे ये बहुत अच्छा गाड़ी है. Look at this. It has a complete display here. यहाँ पे कार्बन फाइबर फिनिश पूरा एकदम TVS का एंटॉर्क. ये कुछ 62,000 का. पांडरी बेच देते. चलो. जो बैठ तू तेरा कालू बेचेगा. नहीं, पर पांडरी बेच सकता हूँ मैं. मैं बेच देगा. मैं ओनर है, ओनर. ओनर ने गिफ्ट दे दिया तो हो गया, खत्म बात. And again our journey begins from square one. मतलब वापस प्रॉपर्टी की तलाश शुरू हो गई है, क्योंकि शायद UIC स्पेस शिफ्ट होने वाली है. जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, the big decision, that was the big decision. The big decision was to not to do the interior work when I want to do it so badly. खुद का प्रॉपर्टी नहीं होता है ना, तो बहुत मगजमारी होता है. But no worries. We were just discussing कि यार 30 साल जी लिए यहाँ पे इस पृथ्वी तल पे. मजा आ गया यार. बहुत एंजॉय कितना सब देखा हम लोग ने. और अभी और पता नहीं कितने साल जिएंगे, बट जो भी जिएंगे आपके साथ जिएंगे. चलो. और आज हम लोग ऐसे 11 नंबर की बस से जा रहे हैं. मतलब चल के, क्योंकि दोपहर में बहुत खा लिया. ओके, तो कुछ देखा, हाँ ठीक लगा. अभी क्या देखा, कहाँ पर देखा, वो सब तो थोड़ी ना बता सकता हूँ मैं. बढ़िया. अभी क्या होता है आगे देखते हैं. समय सबका जवाब देगा. व्हाट डू यू से? आने का इधर. हर फेस सेज एवरीथिंग.
कल है डीप लाइफ का बर्थडे एंड इज एक्सपेक्टिंग कि हम लोग ने कुछ सरप्राइज प्लान किया है, बट ऐसा कुछ नहीं है। सॉरी डीप लाइफ, बट वी हैव गॉट अ ग्रेट गिफ्ट फॉर यू। और गिफ्ट क्या है वो आपको आगे दिखाऊंगा व्लॉग में। अभी मैं जा रहा हूँ केक लेने के लिए और खाना ऑर्डर कर लिया घर पे, तो इट विल बी बेसिक। उसको जो जो अच्छा लगता है वो मंगाया है। अरे बटर चिकन नहीं मंगाया, एक काम करता हूँ बटर चिकन मंगा लेता हूँ। डीप लाइफ ओनली फॉर यू। मैं सोच रहा था कैश दूं, पर अभी साले के पास बहुत पैसा हो गया। साला स्कूटी के ऑप्शन को ना बोला, मतलब सोचो ना, मेरे को अच्छा लगा, मेरा भाई इतना समझदार हो गया है। प्लानिंग टू टेक दिस रंगीन केक। मेरे दिमाग से निकल गया, मैं उसको टी शर्ट भी दे सकता हूँ। या बाय द वे द न्यू कैंपेन फॉर दीस टी शर्ट्स इज ऑन। लोगों को चाहिए था सिर्फ जिद वाला टी शर्ट, तो या यू कैन बाय इट नाउ, द लिंक इज बिलो इन द डिस्क्रिप्शन। और एक और गिफ्ट है जो घर पे है। लेट्स गो होम। व्हाट इज दीपिका हैविंग? फ्राइड राइस एंड मशरूम चिली। बोला हैप्पी मदर्स डे। थैंक यू। लेट्स एंजॉय डीप लाइफ का पार्टी मम्मी। पर डीप लाइफ किधर है? छोड़ो उसको, पार्टी करते हैं अपन। डीप लाइफ को इससे केक से ज्यादा प्यार है, मतलब इसको देख के ज्यादा खुश होता है, वो इसको ही काटेगा। वी इवन हैव अ ह्यूज एस सुरमई फ्राई जो मॉम ने खा डाला था। हैप्पी मदर्स डे। मैं तेरा ही जीव है, तेरा ही पार्ट है ना, तो मैंने खाया तूने खाया एक ही, ऐसा मॉम बोलती थी बचपन में। Hey, we have deep life. The रंगीन guys here in the shorts, boxers, amazing. I was born today. मम्मी थामने यार, डीप लाइफ ने तंदूरी काटा नहीं और तूने। मम्मी यार हफ्ता वसूली मम्मी का। गाइस अभी रात के एग्जैक्ट 12 बज रहे हैं और 12 बजते से ही 2 हाथ डीप लाइफ के सामने आए, एक यहाँ से एक वहां से, और डीप लाइफ वो बाजू मुड़ गया। हैप्पी बर्थडे फ्रॉम द UIC फैमिली। Thank you. इस बार तेरा आई बटन भी दे दिया, चल खुश रहे। What do you have for me? We have got a cake for you. It's a rangeen cake and it has 3 flavors in it. Look at the cake, guys. It's a rainbow cake. Hashtag Raho Rangeen Deepraj. Hashtag deep life. Hashtag deep genders. Hashtag handsome. Hashtag sexy. What? Sexy vixy बोलता दीपू. Happy birthday to you. उसको शर्म आ रहा है क्योंकि उसने दांत निकाला है, बट ठीक है। UIC family knows everything. Even the gift is rangeen. It's a 3D pen. Wow. Now you can make 3D artwork. DIYs with this. Enjoy. Oh, this is something really nice. अब लोगों को डीप लाइफ के चैनल पे DIY देखने मिलेगा, 3D आर्टवर्क। नानी रोकड़ा दे रही है उसको। बहुत पैसा है इतना नहीं। या सो लॉट ऑफ थिंग्स हैपनिंग हियर। अभी मैं डीप लाइफ को दिखाता हूँ 3D पेन यूज कैसे करने का। तब तक के लिए यू गाइस कैन go JC team, make every second count, have an awesome day. I see you later. The madhouse here. अरे किसी को पैसा नहीं चाहिए तो मुझे दे दो। मैं रख लेता हूँ।